So let's read this question. The question says, who remarked, when France sneezes, the rest of Europe catches cold? तो क्वेश्चन हमसे बोल रहा है कि जो कोट है when France sneezes the rest of Europe catches cold, किसने बोला था? Now coming to the key concept of the question, we are going to talk about July Revolution in France जो हुई थी 1830 में. इसमें क्या हुआ था? लुइस फिलिप जो थे, he ascended to the throne of France और कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की स्टैब्लिश हुई थी. अब ये जो जुलाई रेवोल्यूशन हुई थी फ्रांस में, इससे ट्रिगर हुआ था एक इंसरेक्शन ऑफ गवर्नमेंट्स. इंसरेक्शन इज बेसिकली प्रोटेस्ट ऑफ गवर्नमेंट्स, जिसका रिजल्ट ये हुआ था कि बेल्जियम ब्रोक अवे फ्रॉम द यूनाइटेड किंगडम ऑफ नीदरलैंड्स. सो इमेजिन समथिंग दैट इज हैपनिंग इन फ्रांस एंड उसका रिजल्ट आपको दूसरी किसी कंट्री में देखने को मिल रहा है. ऐसे ही इंसिडेंसेस की वजह से मेटरनिक ने ये बोला था कि बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस है, बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट है फ्रांस में जो चीजें होती हैं उसको लेकर. एंड ही सेड दिस थिंग दैट व्हेन फ्रांस sneezes the rest of Europe catches cold. So the final answer to the question is Metternich. Hope you understood it well. Best of luck. Thank you so much.